अफसोस, कितना दर्दनाक मंजर है ये। नाजरीन, मौत बरहक है, लेकिन ऐसी मौत बहुत तकलीफ़देह होती है जिसमें आप आखिरी लम्हे तक मुंतज़िर हो कि शायद कोई आ रहा हो हमें बचाने के लिए। मेरे प्यारे दोस्तों, ये पानी भी कितनी अजीब चीज़ है ना। ठंडा हो तो जमा के मारता है, गर्म हो तो जला कर मारता है, ज़्यादा हो तो डुबा कर मारता है, और अगर ना हो तो प्यासा मारता है।